नमस्कार दोस्तों, फॉर लाइफ चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम बात करेंगे शहद के कुछ फ़ायदों के बारे में। शहद हमारी रसोई घर में यूज़ होने वाला एक स्वादिष्ट खाद्य पदार्थ है। इसके अलावा शहद को औषधि के रूप में भी यूज़ किया जाता है। हमारे बुज़ुर्ग शहद के फ़ायदों से बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ थे। शहद का सेवन शरीर पर बहुत ही अच्छा असर डालता है, बहुत सी बीमारियों में राहत दिला सकता है। शहद को अगर गुनगुने पानी में मिलाकर पिया जाए तो शहद खून में पाए जाने वाले लाल कणों की संख्या को बढ़ाने में लाभदायक है। अगर कोई एनीमिया का रोगी हो तो शहद को गुनगुने पानी में मिलाकर पीने से खून की कमी में राहत मिलती है। शहद का सेवन शरीर में एंटीऑक्सीडेंट तत्वों की संख्या को बढ़ाता है। इससे शहद का इम्यून सिस्टम मजबूत बनता है। यह बीमारियों से लड़ने की ताकत प्रदान करता है। बच्चों को गहरी नींद सोने में शहद बहुत ही मददगार है। रात को सोते समय अगर बच्चों को आधा चम्मच शहद खिलाया जाए तो बच्चों को बहुत अच्छी नींद आती है। खांसी जुकाम में भी शहद बहुत कारगर है। कब्ज, पेट फूलता हो या गैस बनती हो तो शहद खाने से राहत मिलती है। शहद कभी भी खराब नहीं होता। अगर इसे कांच के बर्तन में अच्छी तरह से ढककर रखा जाए तो ये लंबे समय तक चल सकता है। शहद आसानी से पचने वाला खाद्य पदार्थ है, पाचन क्रिया को मजबूत करता है। इसके अलावा खरोच या चोट लगने पर शहद को मलने से चोट तेजी से ठीक होती है और निशान भी हल्के पड़ने लगते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपने जाने शहद के कुछ फ़ायदे। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करना ना भूलें और शेयर करें ताकि इस वीडियो की जानकारी और लोगों तक पहुंच सके, और कमेंट ज़रूर करें ताकि हमें पता चल सके कि आपको हमारी ये वीडियोस कैसी लग रही हैं। और हमारे फॉर लाइफ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको हमारी नई नई वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।